देखते हैं गरिमा क्या कर रही है जरा। ये हुक्के का कहाँ से आवाज? ओ हो, हुक्का नहीं हो रहा इधर तो, स्टीम हो रहा है इधर तो। जरा खोल दी, जरा घूंघट जरा खोलो। मैं नहीं खोलूंगी। अरे खोल दो, देखो। मेरी शक्ल देखने लायक नहीं है दोस्तों। हाँ ठीक है, मत दिखा दो फिर। दिखाओ दिखाओ कैसा हो गया, देखो हालत कैसा हो गया, देखो गरिमा को देखो। अरे बाप रे। डर गए तो प्लीज सॉरी। हाँ। सॉरी गाइस अगर आप डर गए तो। ये देखिए देखो स्टीम ले रहे हैं अभी। बहुत गर्मी लग रही है मुझको यार। स्टीम का कुछ नहीं, गर्मी लग रही है बहुत बड़ी। ये देखो दवाया, झंडू सिरप। अच्छा झंडू सिरप हाँ आयुर्वेदिक। हाँ, अज्जू, चलो लगे रहो। अज्जू मेरे लिए ना बाद में दूध बनाना हल्दी वाला। हाँ ठीक है, बना दो।